हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्लर्क टाइपिंग में बहुत सारे कैंडिडेट्स क्यों फेल हो जा रहे हैं, उन्होंने क्या गलती की थी और आपको क्या गलती नहीं करना है। इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको मालूम चलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे आपको ऐसा ही नॉलेजफुल वीडियो मिलता रहेगा। चलिए बिना कोई देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आपको बता दें कि क्लर्क का जो टाइपिंग की बात है, हमको कैंडिडेट लोग से पता लगा है कि वहाँ पर क्या हो रहा है कि आपको 350 वर्ड जो है आपको क्या करना है, 10 मिनट में आपको टाइप करना है। आपका स्पीड कितना हो उससे मतलब नहीं है, आपको 350 वर्ड बिल्कुल करेक्ट आपको टाइप करना है 10 मिनट में। ठीक, तो आपको क्या करना है कि आपको, और एक और बात, आप लोग बैक स्पेस का यूज कर सकते हैं, बैक स्पेस का वहाँ पर यूज कर सकते हैं। ठीक, दो बात, आपको 350 वर्ड 10 मिनट में टाइप करना है बिल्कुल करेक्ट, और बैक स्पेस का यूज कर सकते हैं। तो आपको गलती क्या नहीं करना है कि आपको सबसे पहले तो आपको प्रेशर नहीं लेना है। प्रेशर ही ऐसा वहाँ चीज़ है जो आपको जो है आउट करा सकता है। प्रेशर ही एक ऐसा चीज़ है जो कि आपको आउट करा सकता है। हम जान रहे हैं कि प्रेशर होता ही है, क्योंकि एक ज़िंदगी का सवाल है आप लोगों का, तो वहाँ पर प्रेशर आप लोगों को ज़रूर होता होगा। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि हम अब प्रेशर में ना रहें। और मान लीजिए आपका टाइपिंग अच्छा है, आप टाइपिंग कर सकते हैं, अच्छे तरीके से टाइपिंग कर सकते हैं, उसमें आपको सब करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वहाँ प्रेशर आप लीजिएगा तो आपका जो है गलत हो जाएगा। और एक और बात कि आप लोगों को जिस भी कैंडिडेट का जो है अभी टाइम है, मतलब रैली में जाने के लिए अभी टाइम है और वो कलर के पोस्ट पर हैं, तो उन लोगों से एक ही आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग जितना हो सके टाइपिंग कीजिए, जितना हो सके आप लोग टाइपिंग कीजिए। मान लीजिए जिनके पास 15 दिन है, 20 दिन है, या फिर 1 महीना भी है, तो वो लोग क्या कीजिए, बहुत से ज़्यादा उनको हम यही राय दे सकते हैं कि आप लोग क्या कीजिए, टाइपिंग ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। क्योंकि वहाँ क्या हो रहा है कि बहुत सारे कैंडिडेट जो है न्यू जा रहे हैं। न्यू कैंडिडेट्स का क्या हो रहा है, वो लोग प्रैक्टिस किए नहीं टाइपिंग का, हल्के में ले लिए, सोचे कि हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि आपको जो है 350 वर्ड को करेक्ट करना है 10 मिनट में। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए क्या, कि कम से कम हम घर पे 450, एक हम मान के चल रहे हैं, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा ही मान के चलना पड़ेगा। मान लीजिए 450 में कुछ आपका गलती हो जाए तो आप लोग पास कर जाइएगा ना। तो इसलिए हम थोड़ा मान के ज़्यादा चल रहे हैं कि 400 450 आप लोग टाइपिंग का प्रैक्टिस करके जाइए। जिस तरह से आप लोग ने रनिंग का प्रैक्टिस किया है, 24 मिनट का टाइमिंग है, तो आपको आप मान के चलो कि हमको 19-20 मिनट में करना है, तभी तो जाकर वहाँ 22-23 भी अगर रोड ऊबड़ खाबड़ है तभी हम लोग निकाल सकते कि नहीं। इसी तरह से इसमें भी आपको क्या करना है, थोड़ा ज़्यादा ही प्रैक्टिस करके जाना पड़ेगा। ठीक, वरना जो है सिलेक्शन फिर नहीं हो पाएगा। तो प्लीज़ आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम 2 से 3 घंटा, 2-3 घंटा सुबह, 2-3 घंटा शाम, 2-3 घंटा दोपहर में, आपको 3 टाइम आपको डेली टाइपिंग करना है। 15 से 20 मिनट आप केवल डेली कीजिए। 15 15 से 20 दिन आपको केवल 2 से 3 घंटा करना है, आपका टाइपिंग तो ज़बरदस्त हो जाएगा। ठीक, तो यही गलती आपको वहाँ जाके नहीं दोहराना है कि आपको प्रेशर नहीं लेना है, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा गलती करने से बचना है, बस और कुछ नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, वहाँ आपको गलती करने से बचना है, और सबसे ज़्यादा है आपको करेक्ट करना है। अगर आप 450 टाइप कीजिएगा, उसमें कम से कम 50 गलती हो जाएगा, तो 400 आपको 350 पास होना है। आप ज़्यादा से ज़्यादा कर दिए हैं, तो इसलिए करें कि 450 400 आप लोग घर से प्रैक्टिस करके जाइए। तो प्लीज़ आप लोग से यही गुजारिश है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, जिससे आपको वहाँ पर आउट ना हो सके। आप लोग वहाँ बैक स्पेस का यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इतना ही हमको जितना मतलब जो दे कर आए हैं कलर का टाइपिंग मालूम चला, वो आप लोग को बताया। और अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और भी किसी चीज़ का मतलब आपको वीडियो चाहिए किसी भी टॉपिक पर, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, हम कमेंट का रिप्लाई देंगे। और आपका मतलब जो भी क्वेश्चन होगा, आप लोग हमारे इंस्टाग्राम जो आईडी है updatejk08, वहाँ पर आप लोग फॉलो करके मैसेज कीजिए, हम रिप्लाई जरूर देंगे। चलिए मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।